Hello students, in the last few lectures we completed your arithmetic mean, geometric mean, weighted mean. From today onwards we will shift to the second measures of central tendency, that is median. With median we will also study quartile deviation, percentile and decile. So let us start with it. Initially we will do the concept, the theoretical part, and after that we will start with the sums. So today we are going to do the theoretical part of your exercise 3.4, plus we will do 3 sums of exercise 3.4. So let us start with it. Okay, so let us start with our lecture. As you all know, when the data is not evenly distributed, means suppose if one value is 10 and another value is 100 and third value is 1000, so means there is quite a big difference between the three values. And if we find out that is to say value is quite high or quite small, then mean is not an ideal average. That will not give you a perfect idea. It will not give you the middle most. Actually, central tendency ka matlab kya hai ki to get the central value. But if you find out the mean of the numbers which is quite small or quite high, there is a high variation, so you will not get the proper ideal average. So in this situation, the better, you can say, option would be your median. Okay, median is better positional average when the data is very high or very small. So let us start with your median. Median ka matlab kya hota hai? The middle most observation when you put the data in ascending or you can say descending order. Matlab ascending data matlab highest to lowest or lowest to highest. Jab aap usko observe karo, to middle 50th jo aata hai, that is your median. The formula for median is n plus 1 upon 2th observation. Now before we do that, this is the formula for ungrouped data. ठीक है, अगर grouped data में भी group data का ungrouped data और discrete data data का ये formula रहेगा. But if your value is continuous frequency distribution, then your formula will be m is equal to l plus n by 2 minus cf upon f into c. Now what does l means? L means the lower boundary point of the median class. जो भी आपकी मीडियन क्लास है, उस मीडियन क्लास में जाके आपको जो भी ऑब्जर्वेशन है, सपोज 10 टू 20 है, तो 10 वुड बी योर एल. ठीक है, हम जब सम करेंगे तो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा. सी एफ इज इक्वल टू योर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी. आई होप ऑल ऑफ यू नो हाउ टू फाइंड आउट क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी. ये आपने अपने 10th स्टैंडर्ड में और 9th स्टैंडर्ड में सीखा है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे फाइंड करते हैं. अगर नहीं भी आपको याद है, कोई बात नहीं, हम लोग अभी करेंगे तो वो डिवाइस हो जाएगा. ठीक है, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑफ प्रायर द मीडियन क्लास, सपोज 10 टू 20 इज योर मीडियन क्लास, है ना, तो यू हैव टू टेक क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑफ यू कैन से 0 टू 10, इससे पहले वाली क्लास का लेना है. ठीक है, एंड फ्रीक्वेंसी ऑफ द मीडियन क्लास, यानी फ्रीक्वेंसी तो आपको 10 टू 20 की फ्रीक्वेंसी लेनी है. एंड क्लास लेंथ ऑफ द मीडियन क्लास 10 टू 20, व्हाट इज द क्लास लेंथ? इट इज 10. फाइन, सो दिस इज हाउ द फॉर्मूला कम्स. उसके अलावा मीडियन के आगे भी हम लोग ऐसा बहुत सारे पोजिशनल एवरेजेस है, जैसे क्वार्टाइल्स, डेसाइल्स एंड परसेंटाइल्स. व्हाई वी नीड टू फाइंड इट? बिकॉज द मीडियन डिवाइड्स द डेटा इन टू पार्ट्स. मुझे बॉटम मिडिल 50 चाहिए, तो आई कैन यूज क्वार्टाइल. बट इफ़ आई वॉन्ट टू फाइंड आउट द वैल्यू विच इज़ यू कैन से मोर और लेस देन 50%, देन आई हैव अदर ऑप्शंस. वन इज क्वार्टाइल, सेकेंड इज डेसाइल एंड थर्ड इज परसेंटाइल. Now quartile is the one which divides your data in 4 equal parts, 0 to q1, q1 to q2, q2 to yahan se hai dekho, 0 to q1, q1 to q2, q2 to q3 and q3 to q4. 0 to q1 mein 25% aapka data rahega, q1 se q2 ke beech mein 25%, aur 0 se you can say q2 mein 50% ho jayega. Q2 se q3 mein 25, matlab 25 25 25, that is 75%, and highest would be uske upar kitne honge, 25% data would be there. So that will be there. And one interesting thing, your median will be equal to q2. Matlab q, why is it so? Because 25 plus 25 will be a 50%, and median kya hota hai? Middle most 50% of your data. So q2 is your Q2 is equal to your median. So Q1, Q2 and Q3, deciles को क्या है, वही लाइन को आप उसको डिवाइड करो इन 10 पार्ट्स, D1, D2, D3, D4, D5. अब यहाँ पर ये जो D5 है ना, इट इज़ इक्वल टू योर Q2 एंड इट इज़ इक्वल टू योर मीडियन. ठीक है, बिकॉज अगेन इट इज़ अ मिडल मोस्ट पार्ट, यानी D5 से नीचे 10, D1 से D2 के बीच में 10
10% होगा, T2 से D3 के बीच में 10 होंगे परसेंट, इस तरह से डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। लास्ट वुड बी योर परसेंटाइल। अब इसके लिए मैंने लाइन ड्रॉ नहीं करी है, बट अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करूँ तो यहाँ पे 0 होगा, फिर 1%, 2%, 3%, ऐसे करके 100%। सो इट डिवाइड्स द डेटा इन 100 इक्वल पार्ट्स, डिसाइड 10 पार्ट्स में डिवाइड करता है, परसेंटाइल इज डिवाइडेड इन दो 100 डिफरेंट पार्ट्स। फाइन, क्लियर विद दिस? लेट अस मूव फर्दर। ये आपका थियोरेटिकल पार्ट है, एडवांटेज डिसएडवांटेजेस जो भी है ये आप अपने आप से घर पे कंप्लीट कर लेंगे। लेट अस मूव फर्दर टू द फॉर्मूला। अच्छा, मैंने आपको मीडियन का फॉर्मूला बता दिया था, फॉर दिस इज योर फॉर्मूला फॉर किसके लिए है, अनग्रुप्ड, दिस इज अ फॉर्मूला फॉर अनग्रुप डेटा एज वेल एज डिस्क्रीट डेटा, एंड दिस इज योर ग्रुप डेटा। ग्रुप डेटा का सी यू हैव टू बी वेरी मच केयरफुल वाइल पुटिंग द फॉर्मूला। आप अनग्रुप का फॉर्मूला अगर ग्रुप में रख दोगे तो यू इट विल बी अ बिग मिस्टेक, और वैसे ग्रुप का फॉर्मूला रहेगा वो अनग्रुप में रख दोगे तो भी आंसर नहीं मिलेगा आपको। वैसे अनग्रुप का तो क्या बोलते हैं ना, ग्रुप का फॉर्मूला वहाँ रखने की चांसेस ही नहीं है, बट स्टिल ठीक है। लेट अस मूव फर्दर। नाउ द फॉर्मूलाज, दिस फॉर्मूलाज आर गिवन इन योर टेक्स्ट बुक एज वेल, इट इज़ गिवन ऑन योर पेज नंबर 91। यू कैन सी फॉर्मूला फॉर Q1 इट इज, ये किसके लिए है, दिस इज फॉर डिस्क्रीट डेटा। ये किसके लिए है, दिस इज फॉर डिस्क्रीट एंड अनग्रुप्ड। डिस्क्रीट और अनग्रुप का फॉर्मूला क्या है, Q1 का फॉर्मूला क्या रहेगा आपका, N+1 अपॉन 4th ऑब्जर्वेशन, बिकॉज क्वार्टाइल क्या है, इट इज़ डिवाइडिंग योर डेटा इन 4 इक्वल पार्ट्स, इसीलिए उसको किससे डिवाइड करेंगे, 4 से, यू विल डिवाइड इट विथ 4। डेसाइल में क्या होगा कि यू विल N+1 अपॉन 10th ऑब्जर्वेशन, वाई, बिकॉज वी आर डिवाइडिंग योर वैल्यू इन 10 इक्वल पार्ट्स, एंड इन परसेंटाइल इट विल बी N+1 अपॉन 100th ऑब्जर्वेशन। ये फाइंड करके जो भी वैल्यू आती है, हमारी जो भी वैल्यू आएगी उसको हम लोग क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में सर्च करेंगे। सपोज इफ माई वैल्यू इज 10, सो आई विल फाइंड आउट कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कॉलम में 10 कहाँ पर है, और जहाँ पर 10 होगा उसके सामने वाली फ्रीक्वेंसी, दैट विल बी माई आंसर। बट अगर इट इज़ यू कैन से अनग्रुप डेटा, अगर अनग्रुप डेटा है, सॉरी अगर ग्रुप डेटा है तो वी नीड टू मूव फर्दर, हमें आगे वाले फॉर्मूला भी ऐड करने पड़ेंगे, क्योंकि आंसर मैं जब देखूंगी ग्रुप तो 10 to 20, तो अब मैं क्या लूँ, 10 लूँ 11 लूँ 12 लूँ, कौन सी वैल्यू आई विल पुट, आई कैन नॉट पुट डायरेक्टली 10 to 20 इज़ आवर मीडियन, है ना। आपको बताना पड़ेगा स्पेसिफिकली कि भाई आपका क्वार्टाइल 10 है, 20 है, 30 है, 10 है, 11 है, 12 है, 30 है, 40 है, 15, 16, 17, 18, 19, 20 में से आपका क्या है। तो उसके लिए अगर इट इज़ डिस्क्रीट तो आवर कैलकुलेशन विल बी ओवर हियर, अगर कंटिन्यूस है तो वी विल मूव फर्दर। फॉर कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन पहले हम ये फाइंड करेंगे, विल पुट दिस फॉर्मूला, पहले फर्स्ट स्टेप विल बी पुटिंग दिस फॉर्मूला, उसके बाद में हमें क्लास मिल जाएगी, उस क्लास की हमको लोअर फॉर्मूला वही है जो मीडियन का है, इट वॉज L+N/4 माइनस CF/F(C), ये यहाँ पर N/4 होगा, यहाँ पर N/10 होगा, यहाँ पर N/100 होगा, ठीक है। एल विल बी सेम, कौन सी एल, कौन सा लेंगे हम लोग, एल इज इक्वल टू लोअर बाउंड्री ऑफ द क्लास Q1, हम Q1 को अंडरलाइन कर देंगे, और फिर उसी क्लास का हम लोग क्या लेंगे, वी विल टेक द वैल्यू ऑफ लोअर बाउंड्री पॉइंट ऑफ दैट। N/4 तो आप ऑलरेडी फाइंड कर चुके होंगे। CF क्या लेंगे, एक क्लास प्रायर लेंगे, बिकॉज अगर आप सेम क्लास लेंगे तो सम इट माइट हैपन योर आंसर वुड कम 0, सो एज पर फॉर्मूला यू आर सपोज टू टेक प्रायर, एक सक्सीडिंग क्लास का लेंगे। देन वी हैव फ्रीक्वेंसी, तो जो आपकी क्लास है उसके सामने वाले क्वेश्चन की जो फ्रीक्वेंसी है, दैट यू हैव टू टेक, एंड लेंथ ऑफ क्लास ऑफ Q1, Q1 की जो लेंथ होगी, सपोज इट इज 10 to 20, तो उसकी लेंथ कितनी है 10, तो दैट यू विल टेक। व्हेन यू विल सॉल्व द सम द थिंग्स विल बिकम मोर क्लियर टू यू। क्लियर विथ दिस, दिस इज अ थियोरिटिकल पार्ट ऑफ योर यू कैन से दिस एक्सरसाइज 3.4। लेट अस स्टार्ट विद योर एक्सरसाइज 3.4, देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड द क्वार्टाइल ऑफ द फॉलोइंग मार्क्स ऑफ 15 स्टूडेंट्स इन अ क्लास टेस्ट।
इस में हमको क्वार्टाइल डेविएशन फाइंड करना है. कौन से क्वार्टाइल फाइंड करना है? Q1, Q2, Q3. कितने फाइंड करने हैं? 3 फाइंड करने हैं. अच्छा, वन मोर थिंग, व्हेनेवर यू आर फाइंडिंग आउट मीडियन, यू कैन टेक फ्रॉम यू कैन से स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, या फिर आप लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट कुछ भी ले सकते हो, है ना. आपको उसको असेंडिंग में डिसेंडिंग में यू हैव टू अरेंज द डेटा. बट व्हेन यू आर फाइंडिंग आउट क्वार्टाइल डेविएशन और यू कैन से परसेंटाइल और डेसाइल, एट दैट टाइम इट इज कंपल्सरी टू टेक द डेटा एज स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट. सो टू अवॉइड एनी कन्फ्यूजन इन द एग्जामिनेशन, ऑलवेज अरेंज इन स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट. क्योंकि क्या होगा कि एक समय मीडियन फाइंड करने को दिया है तो मीडियन आपका सही आएगा, लेकिन Q1 और Q3 गलत हो जाएगा. अगर आप लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट लेंगे तो Q1 विल बी योर, बाय मिस्टेक आपका जो Q1 का आंसर है वो एक्चुअली Q3 होगा, और जो Q3 का आंसर होगा वो एक्चुअली आपका Q1 होगा. टू अवॉइड दैट थिंग, ऑलवेज हैव अ हैबिट ऑफ अरेंजिंग योर डेटा फ्रॉम स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, छोटे से बड़ा, वो ही हमको करना है. समझ में आया? लेट अस मूव फर्दर. मैंने ये देखो असेंडिंग ऑर्डर में ऑलरेडी अरेंज कर दिया है. हमको Q1, Q1, Q2 और Q3 फाइंड करना है. तो फर्स्ट वी विल फाइंड आउट योर Q1. स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट हो गया है. सी 8670246554898937, उसको असेंडिंग ऑर्डर में डालेंगे तो इट वुड बी 0 2 3 4 4 5 5 6 6 6 7 7 8 8 9, एंड टोटल योर एन इज इक्वल टू 15. ठीक है, 15 ऑब्जर्वेशंस आर देयर, 15 स्टूडेंट्स आर देयर. ठीक है, हमको उसका Q1 फाइंड करना है. आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू डू इट एज आई एम डूइंग, क्योंकि मुझे रब करना पड़ेगा पूरा, मैं नहीं दिखाऊंगी इसमें. ठीक है, सो Q1 की फॉर्मूला क्या है? इट इज n प्लस 1 अपॉन 4th ऑब्जर्वेशन. This is your formula for Q1. So let us put the value. It is Q1 is equal to n की value कितनी है? 15 plus 1, ये रहे ना 15, n is 15 plus 1 upon 4th observation. So that will be your 16 upon 4th observation. That will give you 4th observation. ठीक है, वो क्या देगा आपका? 4th ऑब्जर्वेशन. तो हम यहाँ से काउंट करेंगे 1 2 3 4. सो इन दिस केस आवर फर्स्ट Q1 इज इक्वल टू 4. ये 4th ऑब्जर्वेशन इसलिए नहीं, यहाँ पर आप देखो यहाँ पर जो वैल्यू है 0 2 3 4. अगर सपोज यहाँ पे 5 भी होता तो वी वुड हैव टेकन 4th ऑब्जर्वेशन. दैट विल बी योर, दिस इज योर 4, यू कैन से दिस 4 इज योर Q1. क्लियर? नाउ आई विल हैव टू रब दिस थिंग. सो मैं इसको रब कर देती हूँ. समझ में आ गया ना? Q1 आपका 4 हो गया. अब Q2 फाइंड करेंगे. तो वॉट इज़ द फॉर्मूला फॉर Q2? आवर फॉर्मूला फॉर Q2 इज इक्वल टू, एज 2 हम फाइंड कर रहे थे, 2 इज इक्वल टू n प्लस 2 इंटू ब्रैकेट n प्लस 1 अपॉन 4th ऑब्जर्वेशन. अब इसका फॉर्मूला हमको पता है, तो लेट अस पुट द वैल्यू इन द फॉर्मूला. ओके, 2 इंटू ब्रैकेट, वॉट इज इट? 15 प्लस 1 अपॉन 4th ऑब्जर्वेशन. दैट विल गिव यू आंसर एज 2 इंटू, हमने पहले ही फाइंड कर लिया था उसका, 2 इंटू 4th ऑब्जर्वेशन. फर्स्ट में ही फाइंड किया था ना 4th, तो 2 4, इट विल बी 8th ऑब्जर्वेशन. कौन सा ऑब्जर्वेशन हो जाएगा वो? इट वुड बी 8th ऑब्जर्वेशन. सो लेट अस सी, लेट अस काउंट अगेन. 1 2 3 4 5 6 7 8. सो 6 इज योर 8th ऑब्जर्वेशन. सो आवर Q2 विल बी 8th, Q2 की 8th ऑब्जर्वेशन नहीं, Q2 की 8th ऑब्जर्वेशन. Q2 की वैल्यू हो जाएगी आपकी, आवर Q2 इज 6. ओके, आवर Q2 इज 6 स्टूडेंट्स. क्लियर? सॉरी, नॉट स्टूडेंट्स, इट इज 6 मार्क्स. क्वेश्चन में मार्क्स है,
6 marks. Fine, that is your Q2. Let us move further to your Q3. अभी तक तो आपको समझ में आ गया होगा. Q3 तो मुझे लगता है मैं करूँगी, इससे पहले सबने कर भी दिया होगा अच्छे बच्चों ने. तो Q3 इज इक्वल टू 3n+1/4th ऑब्जर्वेशन. ठीक है, तो n+1/4th ऑब्जर्वेशन हम लोग करेंगे. लेट अस पुट द वैल्यू 3 × 15+1/4th ऑब्जर्वेशन. दैट विल बी 3 × 4th ऑब्जर्वेशन, है ना, 3 × 4th ऑब्जर्वेशन. उसको हम लोग देखेंगे. दैट विल बी योर 3 × 4th ऑब्जर्वेशन कितना होगा आपका, हाउ मच, इट विल बी 12th ऑब्जर्वेशन. कितना होगा 12th ऑब्जर्वेशन. सो व्हाट इज योर 12th ऑब्जर्वेशन, लेट अस काउंट अगेन. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12th ऑब्जर्वेशन है तो दैट इज योर 7. 12th ऑब्जर्वेशन क्या है आपका, 7. सो Q3 इज इक्वल टू 7. समझ में आया, तीनों वैल्यू मिल गई हमको. सो नाउ यू नो व्हाट इज योर 3 वैल्यूज. Q1 की वैल्यू कितनी फाइंड की थी हमने, Q1 की वैल्यू थी 4 मार्क्स, Q2 की वैल्यू थी, Q2 की वैल्यू थी हमारी 6 मार्क्स, एंड Q3 की वैल्यू थी हमारी 7 मार्क्स. ठीक है, सो दिस इज आवर Q1, Q2 एंड Q3. दिस इज फॉर डिस्क्रीट, यू कैन से अनग्रुप्ड डेटा. ये किसके लिए है, अनग्रुप्ड डेटा. अनग्रुप्ड डेटा के लिए कैलकुलेशन कम है. फॉर ग्रुप डेटा द कैलकुलेशन एंड दैट ऑल्सो फॉर डिस्क्रीट, नॉट सॉरी फॉर डिस्क्रीट, फॉर कंटिन्यूस द कैलकुलेशन विल बी मोर. ठीक है, सो लेट अस स्टार्ट विद योर सेकेंड सम. सेकेंड सम, द फॉलोइंग टेबल शोज द डिस्टेंस ट्रैवल बाय ट्रैवल इन किलोमीटर्स बाय द सेल्समैन ऑन डिफरेंट, व्हाट इज इट, ऑन डिफरेंट डेज. फाइंड मीडियन Q3 D8 P62. नाउ इन दिस सम, ये सम में मैं आपको चारों सिखा दूंगी, मीडियन भी सिखा दूंगी, Q1 भी सिखा दूंगी, मीडियन भी आ जाएगा, क्वार्टाइल भी आ जाएगा, डेसाइल भी आ जाएगा, परसेंटाइल भी आ जाएगा, चारों आ जाएंगे. तो क्वाइट एन इंटर, यू कैन से इट इज़ अ गुड सम. लेट अस डू दैट, योर क्वेश्चन नंबर 2. ठीक है, डिस्टेंस एंड डे. फर्स्ट, सबसे पहले हम लोग फाइंड करेंगे मीडियन. ठीक है, फिर मैं रब करती रहूँगी. आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू स्टे विद मी. ओके, सबसे पहले तो मीडियन के सम में हमको सिर्फ एक ही कॉलम बनाना होता है, दैट इज क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी. ठीक है, उसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं CF. क्या बोलते हैं, CF. तो हम लोग CF फाइंड करेंगे. CF का मतलब क्या होता है, फर्स्ट उसके लिए होगा आपका 5, सेकेंड के लिए होगा 18+5. इट वुड बी 18+5 कितना होगा, 18, 19, 20, 21, 22, 23. दैट विल बी योर 23. फिर 23+24, दैट विल गिव यू योर 27. देन आफ्टर 27 देयर विल बी, नहीं नहीं, 23+24 विल बी योर 47. माय मिस्टेक, 47+7 will be your 54. ठीक है, and 54+5 will be your 59, and 59+1 will be your 60. See, cumulative frequency सामने सामने नहीं जा रही है, I made a mistake, थोड़ा distance रखना चाहिए था पर नहीं हुआ. चलो देखते हैं, हो सकता है क्या, एक मिनट. अब लिखते हैं, लेट मी राइट इट अगेन. फर्स्ट वुड बी योर 5, 5+18 विल बी योर 23. ठीक है, देन 23+5+18, 23, 23+24 विल बी योर 47, 47+7 विल बी योर 54, 54+5 विल बी योर 59, एंड 59+1 विल बी योर 60. ठीक है, नाउ इन दिस, क्लियर विद दिस,
नाउ वी हैव टू फाइंड आउट योर मीडियन. तो मीडियन के लिए पहले तो हम लोग मीडियन क्लास को फाइंड करना पड़ेगा. तो मीडियन क्लास इज इक्वल टू एन बाय, जब हम क्लास फाइंड कर रहे हैं तो एन प्लस वन वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा, एन बाय टूथ ऑब्जर्वेशन, दैट काइंड ऑफ फॉर्मूला विल बी देयर. एन बाय टूथ ऑब्जर्वेशन दैट विल गिव यू 60 बाय टूथ ऑब्जर्वेशन, दैट विल गिव यू 30th ऑब्जर्वेशन. नाउ इन द कॉलम यू हैव टू चेक 35 में आएगा, नहीं 35 में नहीं आएगा, 30 23 में भी नहीं आएगा. 30 ऑब्जर्वेशन विल बी इन द क्लास ऑफ 47. Yes or no? So our median class would be your, जहाँ पर 47 है, that is 200 to 300. That is your median class. तो हम सारा का सारा data इस median class में से ही लेंगे. ठीक है, should I rub bit of, little bit of it? चलो. अब हम लोग मीडियन फाइंड करते हैं. वो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी चला गया, बट आई होप आप सबने नोट कर लिया होगा. तो हम लोग मीडियन फाइंड करते हैं. हमारी मीडियन क्लास कौन सी है? 200 to 300, है ना. मीडियन क्लास किस कौन सी है? 200 to 300, क्योंकि इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी थी, वी ऑलरेडी फाउंड आउट, मैंने रब कर दिया है, दैट वॉज 47, है ना. और हमारी एन बाई टू जो हमने फाइंड किया था, दैट वॉज 30th ऑब्जर्वेशन. ओके, इतना जो हमने कैलकुलेशन किया उसमें से मैं वापस लिख देती हूँ. अब मैं फॉर्मूला लगाती हूँ मीडियन का. मीडियन का फॉर्मूला होगा एल प्लस एन बाई टू माइनस सी एफ अपॉन एफ इंटू सी. ठीक है, दिस इज योर फॉर्मूला. सो लेट मी पुट द वैल्यू इन योर फॉर्मूला. सबसे पहले एल, तो एल क्या होगा आपका? 200. एन बाई टू दैट इज एल प्लस एन बाई टू दैट इज 30, हमने ऑलरेडी फाइंड किया है. माइनस सी एफ कितना होगा आपका? हमने क्या बोला था? उसकी पहले वाली, तो 47 से पहले अगर आपने लिखा है तो देख सकते हो दैट इज 23. तो 30 माइनस 23 डिवाइड बाय फ्रीक्वेंसी की कौन सी है, इसकी फ्रीक्वेंसी कौन सी है, इट इज 24 इंटू क्लास इंटरवल कितना है? 100. क्लास इंटरवल कितना है? 100. ठीक है, सो दिस इज द वैल्यू वी हैव केप्ट. लेट अस मूव फर्दर. हम लोग करते हैं 200 एज इट इज रखेंगे. 30 माइनस 23 विल बी योर फाइंड आउट. इट वुड बी सेवन माइनस अपॉन 24 इंटू 100. नाउ डू इट ऑन योर कैलकुलेटर. It would be 700 upon 24, that is 200 plus, calculator पे आप करोगे तो you will get it as 29.17. That will give you value as 229.17. So this is your median. अच्छा, ये value किस में दिए है? In kilometers. तो it is 229.17 kilometers. Okay? So this is your calculation for median. Now let us do the calculation for second. हमको क्या find करना है? We have to find out Q3. क्या find करना है? We have to find out the Q3. तो उसके लिए भी पहले हमको cumulative frequency find करनी पड़ेगी, जो हम already find कर चुके हैं. That is 5. जस्ट अ सेकेंड स्टूडेंट, थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है. इट इज 5, देन इट वॉज, इट वॉज 5, 23, देन इट वॉज 47, देन इट वॉज 54. क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हम पहले फाइंड कर चुके हैं. देन वी हैव 59 एंड लास्ट वॉज योर 60, और आपका इसका टोटल भी 60 होगा. ठीक है, नाउ वी हैव टू पुट द फॉर्मूला ऑफ Q3. तो Q3 का फॉर्मूला क्लास इंटरवल फाइंड करने के लिए क्या होगा? Q3 इज इक्वल टू 3 इंटू एन बाय 4th ऑब्जर्वेशन. ठीक है, दैट विल बी 3 इंटू 60
अपॉन फोर्थ ऑब्जर्वेशन. Q3 क्लास स्पेंड करें हम लोग तो क्लास ठीक है. तो इट विल बी 33 इंटू ब्रैकेट दैट इज 6 6 20. वाई इट इज नॉट राइटिंग? ओ इट इज 25th ऑब्जर्वेशन. ठीक है, नाउ वी मल्टीप्लाई दिस विद यू कैन से दिस दैट वुड गिव यू 45th ऑब्जर्वेशन. हाउ मच? 3 × 25 विल बी योर 45th ऑब्जर्वेशन. नाउ 45th ऑब्जर्वेशन इफ यू सी इट इज समवेयर 47 में ही है. सो योर Q3 क्लास वुड बी 47. क्या होगा? 47. पहले वाल भी अपना 47 ही था, दिस टाइम ऑल्सो वी हैव 47. सो लेट अस स्टार्ट विद द कैलकुलेशन नाउ. मैं सब ये रब कर देती हूँ. लेट अस पुट द फॉर्मूला. Let us put the formula of Q3. Q3 is equal to L plus 3 into N by 4th observation minus CF upon F into C. That is your formula. So let us put the values in your formula. जगह कम रहेगी इसलिए मैं थोड़ा formula रख देती हूँ. अब मैं value रखती हूँ. हमारी Q3 की group कौन सी आई थी? That was 47 वाली थी. So here this is your Q3 ग्रुप और क्लास इंटरवल. सो Q3 है तो यहाँ पर L क्या है आपका 200, लोअर बाउंडेड पॉइंट 200 है. माइनस CF की N बाई 2 जो हमने फाइंड किया था 3 इंटू यू कैसे 60 अपॉन 4 दैट वाज 45. माइनस CF इससे पहले वाला दैट वाज 23. डिवाइड बाय F की वैल्यू कितनी है फॉर द क्लास इंटरवल? इट इज 24. सेम क्लास इंटू क्लास इंटरवल इज योर 100. ओके, सो लेट अस डू द कैलकुलेशन. फर्स्ट आप क्या करोगे? 45 में से 23 को माइनस कर दो एंड डिवाइडेड बाई 24 और उसको मल्टीप्लाई करो 100 के साथ में. दैट वुड बी 200 प्लस 45 माइनस 23 विल बी योर 22 अपॉन 24 इंटू 100. दैट विल गिव यू 22 अपॉन 24 इंटू 100 विल गिव यू 200 प्लस दैट इज 91.67. सो दैट इज 291.67 किलोमीटर्स. दिस इज योर व्हाट इज व्हाट वी विल कॉल इट इज your Q3. ठीक है, नाउ सेम क्लास वी हैड फॉर क्यू एम मीडियन ऑल्सो वी हैड द सेम क्लास बट द डिफरेंस वॉज दिस Q1 एंड मीडियन क्लास में और इसमें ये डिफरेंस है. यहाँ पर जो वैल्यू होगी वो सेम नहीं होगी. एट ओवर देयर इट वॉज 30, हियर इट वॉज 45. दैट इज वाई देयर इज द वैल्यू ऑफ योर किलोमीटर्स आर हाई. क्लियर? अंडरस्टूड? लेट अस मूव फर्दर. लेट मी रब ऑफ सम पार्ट ऑफ इट. ओके, जितना नहीं चाहिए उतना ही रब करते हैं ना. काम की चीज़ क्यों रब करें? अभी टीचर को भी थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया हाउ टू यूज़ द ऐप. ओके, सो लेट अस मूव फर्दर. अब हमको क्या फाइंड करना है? थर्ड थिंग यू हैव टू फाइंड इज डेसाइल. नाउ द फॉर्मूला फॉर डेसाइल वॉज योर, वेयर इज इट पेन, डी. डेसाइल का फॉर्मूला कौन सा डेसाइल फाइंड करना है? D8. So it would be the formula for your decile will be 8 into bracket n by 10 parts mein divide karte hain 10th observation. So again it will be 8 into
60 अपॉन 10th ऑब्जर्वेशन, सॉरी ये 60 है, इट इज 60 अपॉन 10th ऑब्जर्वेशन, दैट विल गिव यू 8 इंटू 6th ऑब्जर्वेशन, दैट विल गिव यू 48th ऑब्जर्वेशन, ठीक है, 48th ऑब्जर्वेशन, क्लियर। सो 48th ऑब्जर्वेशन हम लोग अगर देखें तो इट ओ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी चली गई, शिट, ओके। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने फाइंड की थी, मैं फिर से लिख देती हूँ, 5, 23, 5, 23, 47, 54, 59 and 60. सो अगर हम देखें तो अवर यू कैन से डेसाइल वॉज हाउ मच, इट वॉज 48th ऑब्जर्वेशन विच वुड लाई ओवर हियर समवेयर इन द ग्रुप ऑफ 54. So for this our class of will be your class of reference would be your it would be 300 to 400, ठीक है, that will be your class of reference, मैं रब कर देती हूँ, 300 to 400, that is your class of reference, because over here the you can say cumulative frequency was 54, इसकी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी 54 थी, इससे पहले वाली क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी वॉज 47, तो वो कोई काम की नहीं है क्योंकि उसमें वो 48 तो इंक्लूड होगा ही नहीं ना। सो लेट अस स्टार्ट, डी 8 इज इक्वल टू 8 into bracket n by 10 minus cf upon f into c, that is your formula. Now put the value, यहाँ पे l की value क्या है, 300 to 400 was our class, this was our class, तो l is your 300 और उसकी frequency क्या है आपकी 7, cumulative frequency वापस delete हो गई तो मैं आपको बता देती हूँ, cumulative frequency पहले वाली लेनी, that is 47, ठीक है, और f आपकी है और क्लास इंटरवल कितना है 100, तो लेट अस पुट ऑल दिस वैल्यू इन आवर फॉर्मूला, चलो एल यू कैन से डी 8 इज इक्वल टू 300 प्लस 48 अपॉन 48 माइनस 47 डिवाइड बाय यू कैन से f is your 7 into 40, you can say into 100, ठीक है, तो we'll be doing 300 plus 40, not now, get on, minus 47, that will be your 1 upon 7 into 100, ठीक है, सो दैट विल गिव यू 300 प्लस 100 डिवाइड बाय 7, दैट विल बी योर 100 डिवाइड बाय 7, दैट वुड बी योर 14.29, दिस विल गिव यू 314.29, ठीक है, दैट इज योर यू कैन से किलोमीटर, दैट इज योर डेसाइल D8, क्लियर विद दिस। सो this is how we will do your three calculations. Now we have to write the interpretation as well. So we will write that here our m, that was median, was 229.17 kilometer. Q3 is your 314.29 and Q
डी डी क्या था, अच्छा पहले परसेंटाइल था, परसेंटाइल हमने फाइंड नहीं किया ना, डेसाइल फाइंड किया, एंड डेसाइल इज डी एट इज इक्वल टू योर 31.429. Q3 वॉज योर, Q3 की वैल्यू क्या थी आपकी, लेट मी चेक, 291. ठीक है, वी हैव फाउंड मीडियन, क्वार्टर डिविएशन एंड डेसाइल. नाउ आई वॉन्ट यू टू फाइंड आउट द परसेंटाइल, दैट इज योर होमवर्क. परसेंटाइल छूट गया, पर अब मैं चाहती हूँ कि ये जो परसेंटाइल है ये आप खुद फाइंड करो. ओके, सो लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. थर्ड क्वेश्चन, इन द फॉलोइंग टेबल एजेस ऑफ 80 स्टूडेंट्स सिलेक्टेड इन द कॉलेज इज गिवन, यू हैव टू फाइंड आउट Q1, D4 एंड P32. नाउ मैं ऑलरेडी Q1 और D4 क्वार्टाइल और डेसाइल कैसे फाइंड करना वो बता चुकी हूँ, मैं इस सम में सिर्फ परसेंटाइल फाइंड करूँगी. ठीक है, तो लेट अस स्टार्ट विद द परसेंटाइल ऑफ दिस सम. वी हैव टू फाइंड आउट, यहाँ पे दिया है वैल्यू. सबसे पहले तो हम लोग क्या फाइंड कर लेंगे, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी. ठीक है, सो इन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 7 इट इज 11 फॉर फर्स्ट, इट इज 11, देन इट इज 11 प्लस 14 इट विल बी योर 25, देन 25 के बाद में 25 प्लस 22 विल बी योर 47. व्हाई इज इट नॉट राइटिंग 47. 47 प्लस 15 विल बी योर 62. 62 प्लस 8 विल बी योर 70. 70 प्लस 6 विल बी योर 76. ये 70 है, ये 76. एंड 76 प्लस 4 विल बी योर 80. ठीक है, ये आपकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है. नेक्स्ट टाइम मैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम भी पहले से ही बना दूंगी, बहुत घचरम हो जाता है. ओके, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड कर ली, एंड नाउ वी विल फाइंड आउट योर P32. क्या फाइंड करेंगे हम लोग, P32. सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर योर P32? द फॉर्मूला फॉर योर P32 विल बी 32 इंटू एन प्लस 1 अपॉन 100th ऑब्जर्वेशन. Now you will have a question, why we have took n by 2th observation in that formula, and we took n plus 1. So that was the, in last sum it was grouped data, here it is a discrete data. So in discrete we will make use of n plus 1, in you can say group data we will use n by, you can say only n by 100th, n by 4th or whatever observation. So P32 will be your 32 into bracket 80 plus 1 upon 100th observation, that will give us 32 into 0.81, that will give you 25 point, that will give you 25.92 observation. Now we'll see your cumulative frequency. इट इज़ 25.92, तो ये यहाँ पर सेकेंड में तो होगा नहीं, इट विल कम इन द ग्रुप ऑफ 47, दैट इज़ योर थर्ड ऑब्जर्वेशन. तो थर्ड ऑब्जर्वेशन दैट इज़ योर 19 वुड बी योर ग्रुप ऑफ, यू कैन से विच वी आर रिफरिंग. ओके, सो इन 19th ऑब्जर्वेशन वी विल सी over here, it is 19th observation of CF. So P32 we will write down, let me rub it off first. Itna sabne likh liya hoga, 29.92. So P32 would be your
25th ऑब्जर्वेशन प्लस 0.92 ऑफ सॉरी नॉट 25th 26th ऑब्जर्वेशन प्लस 0.92 ऑफ 25th ऑब्जर्वेशन. ठीक है, तो हमारा यू कैन से फॉर इट वुड बी वी वुड सी अगेन आई हैव टू ड्रॉप ऑफ. सो द वैल्यू ओवर हियर फॉर 25th ऑब्जर्वेशन 26th ऑब्जर्वेशन इट इज 18. You can see over here, it is 18 plus 0.92 of 19 minus 18th observation. It is 18 plus 0.92. ठीक है, so P32 will be your 18.92 ईयर. ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट योर यू कैन से डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड. आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू कंप्लीट योर एक्सरसाइज. एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन 1, 2, 3 कंप्लीट करेंगे. And with that, do the illustrations of this type. इसके जैसे जो भी illustration है वो complete करो और ये exercise complete करो. Okay? We'll continue with this in the next class. Stay home. Stay. आज मेरा क्या कॉम काम नहीं कर रहा. Stay home, stay safe. Goodbye for now, students.